हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस यहाँ देख सकते हैं वैष्णो देवी में कितनी ज़्यादा बारिश हो रही है। यहाँ एक छोटी सी नहर बन चुकी है, ये देख सकते हैं आप। लगातार 3 घंटे से पड़ती ही जा रही है। आसमान में देख सकते हैं बिजली कितनी ज़ोरों से गरज रही है। इस बारिश तो बंद हो चुकी है, पर देख सकते हैं वैष्णो देवी ट्रैक में कितना पानी इकट्ठा हो गया है और श्रद्धालु इसी में आते हुए और कुछ जाते हुए देख सकते हैं कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। जो बारिश में वैष्णो देवी गया है, कमेंट